मुझे अच्छी प्रधानपाटे प्रधानपाटर भ्यू देखो बहुत सुंदर देखा प्रधानपाट भी आपड़ आसतु देखु बहुत सुंदर देखा कहीं वर्षा हो तो से बहुत जोरे पानी भी आसूसी बहुत सुंदर लगुच पूरा प्रधानपाट भ्यू एक नंबर पूरा आ पानी बहुत जोरे पड़ू कहीं वर्षा 2-3 दिन है वर्षा होता तो पानी बहुत जोरे पड़ू प्रधानपाट बुलापी बहुत भल जगह ये भोजी भुजा भी करा जाए तो प्रधान माने बेसी माने नुआ वर्ष दिन बहुत भीड़ हुए नुआ वर्ष टाइम रे सुंदर गछ पूरा। हे गाइज गुड मॉर्निंग वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो अबे सकाळ उठिकी पूरा रेडी होना पानी पाई जाऊँगी पानी आणुची जुरे आनी ना जुरे आणवा तो माँ का माँ पढ़ा मारूती बापा जाती जमी को जमी रे पानी जाऊ जदि छेकी देवाई तो बापा जाती तो आज कादू कर कथा कि आज वर्षा ना कि कादू कर जाइना काली कादू करवा काली रुआ आरंभ हो तो अबे मु पानी पाई जाऊँगी तो पानी आनी सारे तापर आज फूल गछ रोइबा आउ हल्का रिम रिम वर्षा हो तो टी उदा ही सारे ना आज पूरा उदा हो फूल गछ रुइबा रुई सारे डायरेक्ट गाधी पकड़ा खाइबा कहीं राति टाक पूरा वर्षा हो माँ बारी आड़े फूल गछ रुई फूल गछ ना धान घिचुती पढ़ा मारुती तो देखी दिंतु माँ बारियाड़े अच्छी पढ़ा मारुंट छता धरिकिना तो अबे जाऊँगी मु पानी आनी सारे पानी आउ जुरा आनी आ 2 जुरा आनबी 2 जुरा बा 3 जुरा पानी बोतल ऑलरेडी आनी सारी ना पानी आसूँ देखी किंतु पूरा बहुत जोरे पानी आसूँ तो अबे रिम रिम टी होजी हल्का तो से पानी भी आनी कौजी एबे जाऊँगी पानी आने को। तो गाइज मु पानी आनी सारे यही 2 साइड घर 2 साइड देखी दिंतु 2 साइड डायरेक्ट गछ रुइबी बेसी नहीं छाड़ी छाड़ी हाथ हाथ गोटे नेखा रुइबी जिता फूल मस्त हम गछ होगा जे रही कि नहीं जानी कहीं ये लोक जाऊँगी बल्द भी नि जाऊँगी तो खाई खुआ दे कही पार्बनी गछटा बढ़ कि नहीं किंतु जहाँ भी रुई जाइए जदि बचब हेल्ले बचब जदि गछटा नहीं हुए तो मुझे कही पार्बनी किंतु रुई देवा डायरेक्ट रुई देले जदि फूल हेल्ले सुंदर दिशब तो अबे पानी 2 जुरा आनी सारी आ 2 जुरा जुरे बा 2 जुरा आनी सारे गछ आनबी पढ़ा आनबी तो पढ़ा रुइबा को पड़ो पुणी हाँ पानी आनी सारी तो गाइज एबे पानी आनी सारी तो एबे बारियाड़ जाऊँगी माँ पढ़ा मारुती तो अबे मु पढ़ा फूल गछर पढ़ा पाई जाऊँगी आनिले सांगे सांगे रुइबा तो अबे वर्षा टी छाड़ी जाइए क्लीयर कर रिम रिम भी होनी तो देखी दिंतु माँ पढ़ा मारुती धान पढ़ा मुई फूल पढ़ा आनबी काली डू आस्ते आस्ते नाचकी मारी सारे ना तो गाइज एबे मु जाउछि फूल गछ आनिबा पई फूल पढ़ा गाइज पढ़ा धरना घर को बाहर देखी दिंतु पढ़ा पूरा ये मिनिमम 30टा 40टा पढ़ा थी तब पढ़ा धरना घर को जा बाहर घर को गले डायरेक्ट रुई देवा घर 2 साइड रुइबा तो केते सुंदर देखा आ फूल हेल्ले आहरी सुंदर देखा गछ बाबू यही करे बसीना कुरकुरी खाऊँ वर्षा पागरे
देखे दे कुरकुरी रे भरके ही ना गोटे भरका गाई जी खाई दियंतु को खाई दियो कह दिए खाई दियो कह दिए कैमरा रे खाई दियो की कुरकुरी रही पंजाबी तरकारी अरे क्या खाई दी पंजाबी तरकारी पंजाबी तड़का खाऊँ कि कोई नहीं पार्बा कि कहूँ किरा खाई पुणी कहूँ तो किसी ना कहीं ब्रश कर बाहर ये अच्छी मोर ब्रश कलगेट तबे ब्रश कर बाहर आसले किसी खाइबा तो अबे वर्षा टिके भी कमिगला हल्का देखा दिंतु जब जमी को पहुँचबी ए तो गाड़ी नहीं आसे गाड़ी आले धरीदेवा तो देखी दिंतु ठाकुराणी पूजा पाखे नाम जमीरा जमी को पहुँचली जमी को पहुँचना जमीर अच्छी तो गाड़ी नहीं आसे तो जमीरा देखी दिंतु एटा गोटे जमी एटा गोटे मैंने ठिया जमीरा माने बेसी नहीं छोट छोट जमीरा तले गोटे अच्छी बड़ जमीरा तो इरा को आज टुकुरी से जमीर घर घर को नहीं रास्ता को आसली रास्ता ठियाली आज जन को माँ को कल कली तो मोटार नेटवर्क नहीं से आज जन को कल कली माँ कहले चाहे घंटे के टाकी दे बापा भी कहते आस बोली जो टाकी दिए घंटे अधा घंटा घंटे के टाकी देवा जब ना घर को टारे जावा कहीं बसा बसी किसी होनी भी तो मुझे जाइना रास्ता साइड पुल बसबी तो गाइस एबे घर को बाहरली तो आज धरवा नहीं है काली परदिन आना फल धरवा को पड़ब तो ए घर को बाहरली वर्षाटा आसला ना कि तो मैं गाई करदे तो ए साइकेल बाहरली साइकेल आसली तो साइकेल भी जीवा भारी घर को आउ थे माँ ठाकुराणी जोड़ी पूजा हुए देखी दिंतु आगे जय श्रीराम हनुमान मंदिर आज स्कूल बंद अच्छी वर्षा ना कि आज स्कूल बंद अच्छी बसाली स्कूल माने आम गाँ स्कूलटा जब साइकेल जाऊँगी यहाँ आम अष्टपहरी तो ये अंधार कर आसला ना बसा ही पारे रिम रिम भी है ना तो आज व्यू देखी दिए तो पूरा अंधार एबे आम देवगढ़ पहुँची गलु भाई जन को आसीचु इंडियन बैंक को तो ताको काम अच्छी तो एबे देवगढ़ पहुँचलु तो इंडियन बैंक सामने रेना अच्छु तो भाई ढुकी जति मुझे जीवी भितर को तो आउ अलग कि काम कुमी अच्छी तो सारीना जीवुटारे गाधीना आसी खाई ना कि गाधीना जस्ट आसी भारी ए बहुत जोर खरा कर तो भितर को मुझे जाऊँगी तो गाइस प्रधान पाटर बहुत सुंदर सुंदर व्यू देखंतु पूरा मस्त देखा जाउछि पूरा एटा प्रधान पाटर रास्ता
तो गाइस देखि दियंतु केते सुंदर देखा जाउची पूरा प्रधान पाठ। मुझे अच्छी प्रधानपाटे प्रधानपाटर भ्यू देखो बहुत सुंदर देखा प्रधानपाट भी आपड़ आसतु देखु बहुत सुंदर देखा कहीं वर्षा हो तो से बहुत जोरे पा भी आसूसी ऊपर आड़े देखी दिंतु तो प्रधानपाट जो पानी पड़े ये जाइनी एवं बाहर अच्छी तो बाहर भी भ्यू केड़े मजा दिशुची पूरा सुंदर दिशुची देखी दिंतु तो बहुत सुंदर देखा पूरा। प्रधानपाट बुलापी बहुत भल जगह ये भोजी भुजा भी करा जाए तो प्रधान माने बेसी माने नुआ वर्ष दिन बहुत भीड़ हुए नुआ वर्ष टाइम रे कहीं टाइम रे भोजी करा जाए बुला जाए ये टाइम रे बहुत भीड़ हुए एवं टे भीड़ ना कि बहुत सुंदर पूरा दिखुची कहीं पूरा पहाड़ चारिआडे पहाड़ आ मेघुआ करी तो पूरा अंधार लगुच आ मस्त लगुच पूरा देखी दिंतु पूरा मस्त। तो आपण आसतु देवगढ़ डिस्ट्रिक्ट पूरा डिस्ट्रिक्ट रु माने पूरा देवगढ़ टाउन रु बेसी नहीं 3-3.5 किलोमीटर हम। सुंदर गछ पूरा बहुत सुंदर लगुच पूरा प्रधानपाट व्यू एक नंबर पूरा आ पानी बहुत जोरे पड़ुची कहीं वर्षा 2-3 दिन है वर्षा होता तो पानी बहुत जोरे पड़ुची तो ये प्रधानपाट रु जीवा बहुत बुलाबुली है ऊपर को जाइनी कहीं ऊपर डायरेक्ट दिशुची यू तो ऊपर को जाइनी तले अच्छी तो बहुत मस्त दिशुची तो ये घर को बाहरली। प्रधानपाट पूरा तले अच्छी देखी दिंतु पानी केमी आसूसी ऊपर को जाइनी तले अच्छी तलर पानी केमी आसूसी देखी दिंतु पूरा मस्त आसूसी तो ये खरा काटला पूरा उपरटा देखी दिंतु पूरा उपरटा ऊपर भी पानी आसूसी देखी दिंतु पूरा घर को बाहर बुली बुलाकिना तो अबे तले अच्छी तलू जाटा आज ऊपर को आसनी आउ दिन ऊपर को आसवा तो देखी दिखाँ भी ये देखा जाऊँगी तो भाई जब बुली बुलाकिना पूरा घर को बाहर घर को माने भाई अच्छी देवगढ़ टाउन रे भाई जड़े आम साई भाई तो तासे पलैबा कम अदा सरी कम आउ कि अच्छी बैंक रे तो सलेट आगे जावा तबे मुझे प्रधानपाट रू घर को बाहरली माने मार्केट बाहरली। एवं प्रधानपाट घर को बाहरली घर को माने मार्केट जा मार्केट डायरेक्ट घर को
आकाश केते ब्यूटीफुल केते सुंदर दिसुची ଏବେ କଳାମାଟି ବସ୍ ଷ୍ଟାଣ୍ଡ କଳାମାଟି ବସ୍ ଷ୍ଟାଣ୍ଡ ଆଗରେ ଅଛି। କଳାମାଟି ଏଠି ବସ୍ ଷ୍ଟାଣ୍ଡ ଦେଖନ୍ତୁ ପୁରା କଳାମାଟି ବସ୍ ଷ୍ଟାଣ୍ଡ ଏଇଟା। गाइज एबे कलामाटी बस स्टैंड पार हेलु तापर कालका तापर बसाले बस स्टैंड तापर बसाले बस स्टैंड डायरेक्ट एबे कलामाटी बस स्टैंड तो गाइस एबे कलामाटी बस स्टैंड सॉरी कालकाट बस स्टैंड देखि दियंतु तो घर तुमको तब एबे चल घर को पहुँची गली घर को माँ बसी जंती कि रहला माँ पढ़ा मारते से माँ गोड़ हाथ काटुची आज घोषी देवा राति रे तो हे खाइबा भात कहीं गाधीना खाई नहीं तो बड़ी सुखी गला मरी नहीं जाए तो गाइज आज गोटे साइड फुल रही मोटा नहीं सांग कर कि खाई नहीं तो गोटे साइड फुल गछ आज रुआई आर साइडटा काली रुईदेवी हो गाइज एबे घर को जाऊँ गाइज एबे शोक उठली उठिना ए पानी पाई जाऊँगी जुरे आना आउ जुरे आनवा तो अभी जाऊँगी बोतल भी नहीं पूरा जाए को गोरा दुटा आनबी फिर बोलना नहीं आने हो नहीं तो अभी जाऊँगी पानी पीवा पानी पाइप को आई बोले माँ माँ आई बोले तो गाइस आज गछ रुई रखी दिंतु तो अभी जाऊँगी पानी पाई बहुत जोरे खरा काटुची तो गाइस एटा कोन रास्ता देखि दिंतु एटा 2 किलोमीटर 1.5 किलोमीटर अछि तो आज सुंदर व्यू अच्छी पूरा खरा काटुची देखी दिंतु पश्चिम दिग इडू पूरा खरा काटुची बादल भी स्पीड जाऊँगी शायद इच्छुनी वर्षा राति ही पारे बुझा जब सब पानी के आसूँ पानी बुही सारिकिना एटा कुंडा ठिया बुलाइप आसी
काली इस बोलबम आरंभ से आज भाई जने कहूला आज किसी हेबो बोली तो आज छोट भोजी भुजाटे करवा देखा कहीं मुझे भोजी ना बुली बुलाकिना आसवा जदि भोजी है रहा भोजी भुजा टे करवा 8टा राति 8टा बेलू आसवा तो अबे मुझे कुंडा पिठा अधा जाए कुंडा पिठा नहीं पहुँचे कुंडा पिठा आहरी ये 1.5 किलोमीटर के अच्छी तो यहाँ रास्तार इना अच्छी तो अबे जाऊँगी गले जदि भोजी हे बोले भोजी करवा ना बुली बुलाइना घंटे के बसवा आस हारी आदि भोजी हे बोले 7टा 8टा जाए रहा पड़ो खाई खुआना भोजी खाई करना आसवा पड़ो। तो गाइज आज ब्लॉग ये रखुची नेक्स्ट ब्लॉग तो आसो काली तो आपण मैंने सपोर्ट करेंगे लाइक कमेंट शेयर निश्चय करेंगे। तो आज ब्लॉग ये रखुची जय जगन्नाथ थैंक यू फॉर वाचिंग बाय।